जो भी स्किन का काम था। मेडिकल ओपीडी रोहतक पीजीआई। अरे परमजीत बुलाया था मैंने स्पेशल, ठीक है। अरे हो गया हमारा काम जो हमने करवाना था। ये जाओ हम नीचे, इस तरफ आ जाए, इस तरफ देख लो भाई। मेडिकल ओपीडी कितनी बड़ी है हमारी रोहतक की। ठीक है, ये जाओगे हम अपना, क्योंकि आज हमारी छुट्टी थी पॉलिटेक्निक की। ये जाओगे अपना हम कितने जाओगे भाई बाइक की सर्विस करवाना। तो चलो दुकान पे चल के देखते हैं क्या क्या सर्विस में चाहिए बाइक को। दी शनिवार के दिन मेडिकल में पूरा रस है भाई। यो मेडिकल चरण सिंह ओपीडी चला भाई। ये थोड़ा स्किन का काम करवाया था। ये हमारा फर्रा रहा। अभी अपनी बाइक ने काट जा जाकर और सीधा हैंडल मारेंगे सर्विस की दुकान पर जाकर। वो खड़ा हमारा घोड़ा, पहचानो कौन सा है भाई। मागे मोटे की दुकान पे। मोटे गाय से कुछ कहना चाहेगा आज के दिन? आ जाओ भाई, 14 तारीख है ना आज। फूल फले जाने जो ले जाओ। यो अपना आर्यनगर चौक पर दुकान है मोटे की, अपने डब्बी की। यो जहाँ अपना कोटा का ना रास्ता, यो अपना आर्यनगर झज्जर रोड पर जाओ, इस तरफ से दिखाऊँ अपन दोबारा। फूल आओ और ले जाओ। यो झज्जर रोड वाला है। अरे यो अपना उसमदासी में, अरे यो कोर्टा में। आ जाओ भाई ने फूल वगैरह लेने हो मोटे की दुकान पे। यह भाई की दुकान है, एक तो एक वैरायटी है। ये देख लो गुलाब भी, गुलाब भी है। पीला दिखाऊं? पीला पीला दिखा दे। ये रहा असली। ये नकली है भाई, ये नकली और ये असली। ये देखो भाई मोट ने स्पेशल वैलेंटाइन का तो बुक्के बना तैयार कर रखे। बात बिगाड़ा है ये बुक्का देखो क्या प्राइस रहा होगा इसका? ये देख लो भाई कितने बड़े बड़े बुक्के बना रखे हैं वैलेंटाइन डे के ऊपर मोटे ने। छोटे छोटे बड़े बड़े। अपने भाई की दुकान है भाई, आओ और ले जाओ सामान। बिल्कुल जायज रेट हम देगा सौदा। बुक कितने के बनाए हैं वे? प्राइस के हिसाब से सारे बुक प्राइस है भाई। बड़ा 700 का, ये 500 का, ये 400 का, वो भी 400 का। अरे भी और काम लग रहा है करना। स्टॉक पूरा भाई, सारे आओ। दतूरा भी आ रहा है, शिवरात्रि नाम का है। अपनी बाइक की सर्विस करवान काड़ू की दुकान पे। यह दुकान रही, अरेबी की सर्विस करवा लिया। ये सामान रहा, बाइक का ऑयल निकाल दिया। बाइक काफ़ी काला हो रहा है। ये देखो अभी की खोल लेंगे यार टापा टप्पा।
भाई इब लगी इसमें कपटिल रबड़ जिससे कि टायर मारा लोजे मारा है और ब्रेक शू आ गया भाई अपने। ये अपनी कपलिंग रबड़ आ गई, ये फिट कर देंगे इन्हें। जो अपनी बाइक का टायर लिकड़ेगा, जो कि लिकड़ गया है। ये अपनी नई कपलिंग रबड़ डल गई है और एक पुरानी आ रही जो कि खराब भी होगी लगभग। ये अपने ब्रेक शू भी गल गए हैं भाई, अभी ऐड हो जाएंगे अपने टायर में। दोनों चीज़ गलेगी टायर में, कपलिंग रबड़ और ब्रेक शू। परमजीत घर नहीं जाना, घर पे नहीं जाना, मैं ना छोड़ का हूँ बड़ा बाज गया उन्होंने किजा है वो बताइए क्या कुछ आदमी का। मैं पाछा बैठ तो पाँच बैठ ले, मैं चलाऊंगा ना पकड़ी ने। अरे मामा का पकड़वा देगा तो काम का मेरा पकड़ा साइड में ले, इतनी तो हम